दुनिया में 2 किस्म के लोग हैं, एक वो जो किसी का घर जलाते हैं और एक वो जो किसी का चूल्हा जलाते हैं। तो आइए हम बात करते हैं उनकी जो सबका चूल्हा जलाते हैं, वो आपके घर का चूल्हा हो या मेरे घर का चूल्हा। तो आज मुझे पार्सल रिसीव हुआ एजे मैच की तरफ से। एजे मैच कौन नहीं जानता, पाकिस्तान में काइट मैच से मकबूल होने वाला ये ब्रांड किसको नहीं पता इसका। तो इनका नया प्रोजेक्ट है डिटर्जेंट और डिश वॉशर। तो आई होप आप उसी तरह ही इसको प्रमोट करेंगे, इसको प्यार करेंगे जिस तरह आपने काइट माचिस को किया। तो मैंने तो पर्सनली यूज़ भी किया है, तो आप भी यूज़ करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।